इस चिड़िया को अपना पेट भरने के लिए इसे चोरी करना पड़ता है और क्या ही तो घापला करती है यार, देखकर तो मजा ही आ जाएगा। लेकिन इसको चोरी क्यों करना पड़ता है तो समझो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके। तो देखो इस पक्षी का नाम है सीगल और इसको लगता है इंसान बहुत ही इंटेलिजेंट होता है, इसीलिए वो जो भी खाएगा अच्छा ही खाएगा और इसीलिए ये बीच पर आने वाले सभी इंसानों पर नजर रखता है और फिर इसको जो भी खाने का मन करता है तो ये उस इंसान को ढूंढता है जो इसकी मनपसंद चीजों को खा रहा है और फिर क्या उस इंसान के पास जाता है और आंख बंद डिब्बा गायब कर देता है। और तो और ये पक्षी पिछले 6 सालों से स्टोर में भी चोरी कर रहा है।